ये हमारे पास मोबाइल आ चुकी है। ये स्पीकर की आवाज़ इसकी एकदम बहुत धीमे आ रही है। देख लीजिए, बजा के चेक करा दे रहे हैं कितनी धीमी आ रही है। देखिए, हम सबसे पहले सेटिंग में जाएंगे। सेटिंग में जाने के लिए बाद हम साउंड में जाएंगे। ये हमारा साउंड हुआ और आवाज़ तेज़ करेंगे। देखिए कितना धीमी आवाज़ आ रही है, देख लीजिए। फुल है तब भी कितनी धीमी और फटी फटी आवाज़ आ रही है। कस्टमर का कहना है मैंने इसको सुई लाए मतलब इसको छेद दिया था और स्पीकर फट गया है, आप इसको बना दीजिए और जो पैसा लगे आप ले लेना। ये स्पीकर एकदम फटा हुआ है, देख लीजिए। और इसको कैसे बनाया जाता है देखिए, पहले खोलते हैं उसके बाद बताएंगे। सबसे पहले इसको मोबाइल को खोल लेंगे हम। नट बोल्ट नहीं खोलना पड़ेगा, वैसे ही हम बता देंगे कैसे हमको करना है। और ऊपर वाली स्पीकर की भी आवाज़ बहुत धीमे सुनाई दे रही है। अगर आपकी मोबाइल पोको की है, पोको M2, तो आप ऐसे ही बना लेना। नहीं तो कोई भी मोबाइल का हो तो एक बार ऐसे ज़रूर ट्राई कर लेना, आपकी मोबाइल सही हो सकती है। तो ऐसे उठा लेंगे, जिस सबर फिंगर रहेगा उस तरफ हमको उठा लेना है, देख लीजिए। और वैसे ही दिखा दे रहे हैं। जो ये हमारा स्पीकर का जाली है, देख लीजिए, एकदम अच्छे से दिखा दे रहे हैं। जो हमारी स्पीकर की जाली है ये फट चुकी है, इसको हमको चेंज कर लेना है। देखिए, इसको हमको हटा देना है। जो स्पीकर की जाली फटी हुई है, यही स्पीकर की जाली फटी हुई है। इसको हमको एकदम ब्रश लेके साफ़ कर लेना है। जो इसमें गर्दा रहेगी वो हट जाएगी। और इसको फूंक मार लेना है। और इसमें कुछ ज़्यादा करना नहीं है। देखिए, इसमें एक जाली और लगी रहती है, ये हमारी अंदर वाली जाली है, मेन जाली है। इसी के अंदर में कुछ नहीं लगा रहता है। 3 जाली के बाद हमको कुछ नहीं लगा रहता है। देखिए, इसको हमको अच्छे तरीके से साफ़ कर लेना है। और इसमें एक हमको सूती कपड़ा लगा देना है। अगर हमारे पास सूती कपड़ा रहेगा तो किनारे किनारे से लगा के चिपका देंगे, एकदम किनारे किनारे से, जो सूती कपड़ा आर पार दिखाई दे और जाली इस बना रहे। देखिए, अब ये हमारे पास जैसे आ चुका है। हमारे पास जाली नहीं है, जाली ख़त्म हो गई है। देखिए, एक बताने के लिए बता रहे हैं कि जैसे इसको हमको काट लेना है। जैसे ये हमारा स्पीकर का जाली है, देख लीजिए, ये स्पीकर हमारा ख़राब है, कोई काम का नहीं है। अब इसको हम काट के लगाएंगे। नहीं तो आपके घर में सूती कपड़ा होगा तो सूती कपड़ा आराम से लगा लेना, कोई नट बोल्ट खोलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देख लीजिए, ऐसे ही काट लेते हैं पहले इसको हम स्पीकर की जाली की तरह। देखिए, ये हमारा कट गया है। इसमें आर पार नज़र आना चाहिए, देख लीजिए, ये पूरा एकदम आर पार नज़र आ रहा है। देखिए, ऐसे ही बना लेना चाहिए, ऐसे ही सूती कपड़ा का बन जाता है। उसके बाद हमको एक केमिकल ले लेना है हल्का, या कोई गोंद ले लेना है, कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन स्पीकर पे नहीं लगाना है, किनारे किनारे लगाना है ताकि हमारा स्पीकर में न जाए। उसके बाद हमको इसको ऐसे उठा लेना है और इसी पे चिपका देना है। देखिए, ये हमारा चिपक गया। ऐसे ही चिपका लेते हैं और ये इसमें आर पार नज़र, मतलब बाद में गर्दा नहीं जाएगी, इसी कारण से इसको चिपकाया जाता है। देखिए, ऐसे ही चिपका लिया करें। अब इसको हम पैक करते हैं, उसके बाद हम चालू करके दिखाएंगे। ऊपर वाला स्पीकर भी यहाँ से खुल जाता है और इसको हमको आराम से साफ़ कर लेना है। कोई गर्दा माटी या मिट्टी इसमें पड़ा ना हो, नहीं तो हमारा स्पीकर फट जाता है, गर्दा माटी के वजह से बेकार हो जाता है। इसको हमको साफ़ कर लेना है, कोई चीज़ हमको खोलना नहीं है, न नट न बोल्ट। साफ़ कर देंगे, हमारा ये स्पीकर चलने लगेगा। और इसमें कोई कुछ करना नहीं है, आराम से ऐसे बैठा देंगे जैसे हम खोले थे, आराम से। देखिए, ये हमारा बैठ गया है। और उसके बाद हम चेक करेंगे। देखिए, इसको हम एकदम सही कर दिए हैं। अब इसको हम बजा के चेक कराएंगे कितना तेज़ बजेगी। देखिए, एकदम कंपनी की तरह बज रही है। ऐसे ही बनाया जाता है, ऐसे ही दुकानदार करते हैं। जो आपके मोबाइल का स्पीकर ख़राब हो जाता है, ऐसे ही लगा देंगे जाली या स्पीकर, ऐसे ही जुगाड़ कर देते हैं। तो ऐसे ही बनाया जाता है। अगर हमारे मोबाइल का स्पीकर की आवाज़ कम आ रही है या
फ़ोन की आवाज़ कम आ रही है। ऐसे हिसाब करके एक बार ज़रूर ट्राई कर लेना। आपकी मोबाइल सही हो सकती है, तब उसके बाद दुकान पे लेके जाना, अगर सही नहीं होगी तो। ऐसे ऐसे वीडियो जानने के लिए और मोबाइल के विषय में छोटी से छोटी जानकारी देते रहते हैं, बताते रहते हैं। अगर हमारे चैनल पर नए आदमी हो, नए कस्टमर हो, तो हमारे चैनल को फॉलो कर लीजिएगा। मोबाइल के विषय में एकदम छोटी से छोटी जानकारी देते रहते हैं और बताते रहते हैं।